पर्सन से मिलाता हूँ। Here we have got faraz with us and ये इंडियाज़ गॉट टैलेंट में सेलेक्ट हो चुके हैं। जी हाँ गाइज, इंडियाज़ गॉट टैलेंट में इनका सिलेक्शन हो चुका है और इन्होंने यूट्यूब पे एक वीडियो डाली थी। किस नाम से आपका चैनल है? मेरा स्टंटर FR के नाम से चैनल है मेरा। ओके, तो IGT से डायरेक्ट इन्हें कॉल आया था, तो इट्स वेरी प्राउड कि राइडर्स को भी और स्टंट मैन को भी एक अप्रोच मिल रही है और अब आप इन्हें नेशनल टेलीविजन पे देखोगे और हमने इन्हें पहले कवर कर लिया। तो यार ऑल द बेस्ट एंड पक्का जीत के आना। एंड ये बिजनौर से हमारे पास एंड बिजनौर की पूरी टीम आ रखी है।